बसमिलहिम मेरा नाम है मोहम्मद रियाज़ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं रियाज बज़मी वेलकम खुश आमदी आज जी हमने जो वो सिलसिला एक शुरू किया हुआ है कि पहले रिटर्न टेस्ट की तैयारी के हवाले से उस हवाले से खूसी एक लेक्चर सीरीज़ जो है वो हमने शुरू की थी और अब उसके बाद जो है वो ये रिटर्न टेस्ट की तैयारी और प्लस साथ उसके जो है वो इंटरव्यू उस हवाले से एक हमने ये सिलसिला शुरू किया है जो आप जो है वो उम्मीदवार जो पब्लिक सर्विस कमीशन या फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन या के पी के पब्लिक सर्विस कमीशन किसी में भी आप अप्लाई करने जा रहे हैं तो मैंने बताया था कि आपको इंटरव्यू के अंदर जो है वो एक इन में से एक चीज़ का इंतखा करना होता है या शायरी का या फ़िक्शन का अगर शायरी की करेंगे तो फिर दो तीन शायर और एक को खूस तौर पर तैयार करना है और अगर आपने फ़िक्शन तैयार करनी है तो फिर आपने क्या करना होगा तो फिर आपने जो है वो नावल या अफसाने का इंतखा करना है लेकिन नावल को अगर देखा जाए तो वो बड़ी सखामत का होता है और उसमें तैयारी करने के भी बड़े मसाइल

कि आपने अगर अफसाना तैयार करना है तो अफसाने के अंदर एक बंदे को आपने यानी कि एक जो मुसनफ़ है एक अफसाना निगार उसे आपने बड़े अच्छी तरह से तैयार करना है और बाकी को भी मैंने कहा था कि कभी मेरा एक वो दोस्ता वो सिर्फ़ एक गुलाम अब्बास को तैयार करके चला गया बाकी को उसने हाथ भी नहीं लगाया था उन्होंने कोई मनटो में से चंद एक सवाल कर लिए तो उसकी फौरी पहले सवाल पर ही सॉरी हो गई तो ये बात यह है कि कभी भी अपने जो है ना ऑप्शन वो एक आधा नहीं होना चाहिए बल्कि एक से ज़्यादा ऑप्शन भी कि अगर गुलाम अब्बास को आपने तैयार किया हुआ इस बात को उन्हें भी पता होता है कि ये किसने खसूस तैयार की है इसके अलावा भाई आप अहमद नदीम कासमी को भी थोड़ा पढ़ के जाएँ आप मंटो को भी थोड़ा पढ़ के जाएँ इसके अलावा जो है इसमें चुकताई या अहमद नदीम कासमी है या इसके अलावा और जो प्रेमचंद के भी कोर्स की हद तक आपने पढ़े हुए तो थोड़ा सा ज़रा वसी नॉलेज होना चाहिए तो आइए जी शुरू करते हैं तो गुलाम अब्बास जी ये तो आप उन्नीस के अंदर पैदा हुए और उन्नीस में वफात पाई कुछ जो है वो कह ले के महकिन के, के नज़दीक वो कहते हैं जी उन्नीस सौ नौ नहीं बल्कि ये उन्नीस सौ सात में पैदा हुए थे बहरहाल ये थोड़ा सा इसके अंदर इबहम है बहरहाल अब हम इनके जाते हैं जी सब सबसे पहले देखते हैं इनके अफसानवी मजमूे कौन कौन से हैं इनके जी अफसा... कुल इन्होंने जो है वो छत्तीस अफसाने लिखे हैं ये इनके जो चार अफसानवी मजमू हैं इन्हें मिलाया जाए तो कुल इनके ता हाल छत्तीस जो है वो अफसाने लिखे गए सबसे पहला अफसानवी मजमू है जी आनंदी ये 1948 सौ ईस्वी में जो है वो शाये हुआ था दूसरा अफसानवी मजमू था इनका जाड़े की चांदनी ये 1960 सौ में शाया हुआ था उसके बाद इनका तीसरा है जी कन रस ये इसे कुछ लोग कन रस पढ़ते हैं तो वो ज़रा गलत लफुज़ है दुरुस्त लफज़ है जी कन रस ये उन्नीस सौ में इनका शाया हुआ था और उसके बाद चौथा है जी रेंगने वाले ये भी इनके अफसानवी मजमू है उसके बाद इनके नावलट हैं जी आम तौर पे जो मशहूर है लोगों में वो यही है कि इनका गोंदनी वाला जो तकिया है वो एक जो है वो कहने के ये जी एक नावलट है हालांकि इनके गोंदनी वाला तकिया भी नावलट है 1936 में शाया हुआ जज़ीरा सुखन वरा ये 1941 के अंदर शाया हुआ ये भी जो है नावलेट है और एक इनका नावलेट है धनक तो ये इनके जो हैं ये जी नावलेट हैं ये अफसानवी मजमू हैं आगे एक ही दिन में ग़ुलाम अब्बास के तमाम अफसानों पे बात करना ज़रा मुमकिन नहीं है तो इसको मैंने एक दो बल्कि कोशिश करूँगा तीन हिस्सों में या दो हिस्सों के अंदर जो है वो तकसीम किया हुआ है आज आपके सामने नज़र आ रहे हैं आज इनके नौ अफसाने मैंने लिखे हैं नौ अफसानों पर ब्रीफ स्टोरी यानी कि कुछ लोग ऐसे हैं जो पूरा अफसाना उनको दस्तयाब नहीं है या पढ़ने का वक्त नहीं है तो ये प्लेटफॉर्म आपको जो है वो इंतहाई महदूद वक्त के अंदर गोया ऐसा होगा कि जैसे आपने वो पूरा पढ़ लिया है वैसे पूरा पढ़ने का तो नयल बदल नहीं है लेकिन वो अंग्रेज़ी की एक वो कहावत है ना कि समथिंग इज़ बेटर दैन नथिंग तो आइए जी शुरू करते हैं सबसे पहला है जी इनका आनंदी तो ये इस इनका जो अफसाना है ये एक बल्दिया के अंदर एक कह लें कि एक अजलास होता है जिसका जो है वो लुबे लुबाब यही है वहाँ पे जो है वो मुख्तलफ़ लोग तकारीर करते हैं कि जी ये जो तौाइफों का मोहल्ला है ये बीच कह लें कि बाज़ार के अंदर है और हर शरीफ आदमी को गुज़रते हुए या आ, हमारे जो औरतें हैं उनको भी गुज़रते हुए ख़रीदारी करने के लिए यहाँ आना पड़ता है लिहाजा ये तौायफें बन समर के बैठी होती हैं और इनका वो कह लें कि ये इनके लिबास और इनकी वो जो इन्होंने मेकअप वगैरह का इस्तेमाल किया होता है हमारी शराफ़ा की औरतें भी जब देखती हैं तो इस तरह की चीज़ें डिमांड करती हैं तो घर एक बसा बसाया जो है वो जन्नत जो पहले नक्शा पेश कर रहा होता है बाद में वही घर जो है वो जहन्नुम बन जाता है और भी मुख्तलफ़ लोग जो हैं वो बड़ी रिकत अंगेज़ किस्म की तकारीर करते हैं और ये तय पाया जाता है कि इस ये जो इनका कह लें कि इनकी जो आबादी है या ये जो लोग हैं तौफ़ें इन्हें शहर से बीस को उसके फासले पे कर दिया जाए मुख्तर बात करूँगा क्योंकि आबादी तो तो कर को मुंतकिल जाता है वहां पहले वो कह लेकर गांव में तब्दील होती है फिर कस्बा कस्बे से शहर के अंदर और फिर वही जो है वह चहल पहल उतनी ही जितनी आबादी उनकी पहले थी शहर के अंदर उसी हिसाब से गिर्दो नवा में शहर जो है वह बस जाता है और आखिर में वहाँ फिर एक अजलास बल्दिया को तौर कहा जाता है कि इन्हें बीस कोस जो है वो दूर इन्हें इस आबादी से मुंतकिल कर दिया जाए तो बुनियादी तौर पर जो है इस अफसाने के अंदर गुलाम अब्बास के कहना चाह रहे हैं कि हमारा मुआरह भी बड़ा जो है वो दो दो रुख है कि हम में से ही लोग हैं जो इनके मोहल्लों में जाकर इनको जो है वो रौनक बख्शते हैं क्योंकि अगर वो बीस कोस दूर गया था लोग वहाँ पर तमाशबीन ना जाते ना वहाँ पर इतनी जो है वो ये आबादी बनती और ना उनकी रौनकें चहल पहल बनती तो हमारे मुशरे के दो है वो दोहरे मैार को यहाँ पर जो है वो जेर बहस किया गया इस अफसाने के अंदर ओवरकोट ये ओवरकोट में एक अफसाना जो है वो एक ऐसे गरीब लड़के का जो बुनियादी तौर पर इंतहाई मतवस्त और बल्कि मिडिल क्लास से भी लोअर क्लास से ताल्लुक़ रखने वाला है जो माल रोड पर जो है वो चहलकदमी कर रहा है कभी जो है वो अपना बाजू घुमा रहा है जिस तरह बॉल जो है वो गेंद करवाते हैं ये बॉलिंग करवाने वाले बॉलर तो कभी इस तरह कर रहा है और उसकी जो चौंचले हैं या अटकेलियाँ हैं वो बढ़ती ही चली जा रही हैं जैसे जैसे कह लें कि शाम का तो धलका बढ़ता जा रहा है हल्की इतनी, इतनी जो है वो सर्दियों की ये जनवरी की होती है शाम तो इतनी सर्दी होने के बावजूद भी उसे ऐसा महसूस होता है कि जैसे सर्दी है ही नहीं और वो एक बड़ा इंजॉय कर रहा होता है एक वो जोड़े का पीछा करता जाता है और एक जगह पर रुक जाता है उनका पीछा करते करते के। पीछे से एक लारी आती है जो चैरिंग क्रास के पास उसे जो है वो कुचल के आगे ले चली जाती है लेकिन जब उसे जो है वो जाकर हस्पताल में मुंतकिल किया जाता है और स्ट्रेचर पर जो है वो उसे उसकी डेड बॉडी या लाश जो है वो होती है तो वहाँ पे गुल और सुनूबर नामी नर्सें जब देखती हैं कि उसके जब कपड़े उतारे जाते हैं तो देखती हैं कि वो उसने ओवर कोट पर ही जो है वो नेकटाई इस तरह से लगाई हुई थी कि शर्ट पहनी नहीं हुई बुनियान अगर है तो वो फटी पुरानी और जो बूट थे यानी कि जो उसके जूते थे वो उसके अंदर जो जुराबें थी वो एक और थी तो गोया कहने का मकसद है कि वो गुरबत या वो उसकी सूरत हाल जो उसने अपनी ज़िंदगी में जो है वो छुपाई हुई थी लोगों से और अपने आप को एक अच्छे यानी कि कह लें मतमल घराने में से शुमार किया हुआ था कि लोग देखने के बाद अंदाज़ा करते थे कि किसी मतमल या दौलतमंद घराने से इसका ताल्लुक है लेकिन मौत ने उसकी हकीकत को भी जो है वो जब वो स्टैचर पर पड़ा हुआ था तो उसे गोया एक तरह से नंगा कर दिया था कि इसकी असल असलियत को माशरे के सामने ले आई थी उसके बाद ये कतबा है ये शरीफ़ हुसैन के बारे में शरीफ़ हुसैन एक दर्जा चहारुम का क्लर्क है वैसे दर्जा दोम असल जो मतन है उसके अंदर दर्जा दोम है कुछ जगह पे जो है वो आम लोग कहते हैं दर्जा चहारम का क्लर्क है तो दर्जा दोम नहीं बल्कि दवम पढ़ना चाहिए दर्जा दवम का ये क्लर्क है और एक दफ़ा उसकी बीवी मायके चली जाती है कि वो दफ्तर से वापस आते हुए जो है वो ऐसे ही जो है वो मुख्तलफ़ दुकानों से होता हुआ जो है वो ख़रीदना कुछ था नहीं क्योंकि बेचारे की जेब में तो कुछ था नहीं तो ख़रीदता क्या ख़रीदा खरीदता वो एक कबाड़ी की दुकान पे जब गया तो कबाड़िए की दुकान पे उसे जो है वो एक संग मरमर का वो जो है कह लें लेंगे सिल या पत्थर उसे मिल गया उसने सोचा कि जब कभी मेरे हालात अच्छे होंगे तो मैं इस पर अपना नाम कुंदा करा के जो है वो मैं जब अपनी को कोठी अपनी घर बनाऊँगा तो उसके बाद जो है वो अपने नेम प्लेट या नाम की तख्ती लगा दूँगा तो ये ख्वाहिश उसके दिल के अंदर होती है कि सारी ज़िंदगी उसकी गुजर जाती है और ये ख्वाहिश पूरी नहीं होती आखिरकार वो कतबा बड़ी जगह बदलता है कभी स्टोर रूम में जाता है कभी अलमारी में कभी कहाँ कभी कहाँ आखिर उसके इंतकाल के बाद उसके बड़े बेटे को उसके बड़ा प्यार होता है एक दिन सफ़ाई सुथराई करते हुए अलमारी में से वो उसका नाम लिखा हुआ जब वो कतबा निकलता है तो वो उस पर थोड़ी सी तरमीम करा देता है क्योंकि उसे अपने बाप से बड़ी मोहब्बत होती है तो उसमें तरमीम करा के आगे लिख देता है मरहूम तो यहाँ पे अफसाना निगार कहना चाहता है कि कितनी उसकी ज़िंदगी के अंदर ये अरमान था कि मैं इसे अपनी जो है वो घर की जो है वो अपनी जो बड़ा एक घर बनाऊंगा उसके बाहर लगाऊंगा क्योंकि अमीर लोगों की कोठियों के बाहर उसने लगा हुआ ये सारा देखा था उसके दिल का वो जो अरमान था मरने के बाद वही कतबा जो है वो उसकी कब्र पर नसब कर दिया जाता है तो यहाँ हमारे माशरे की असल में ग़ुलाम अब्बास कह लें कि इसका इब्तदाई अपना बचपन भी इंतहाई गुरबत तंग दस्ती के अंदर गुजरा ये अपने ननयाल के अंदर जो है वो रहा इसके अलावा ये أهل تشيو जो है वो मकतबा फिक्र ताल्लुक था और इमाम बारगाह के अंदर ये उस दौर के अंदर जो है ना वो आम चाहे वो अहल तशो थे या सुन्नी थे जो भी थे इस बहस में तो हमें जाना ही नहीं तो वो ना इमाम साहब के लिए जो है वो रोटियाँ लोगों के घरों से लगी होती थी कि लोगों के घरों से मांग के लाओ तो ये ग़ल अब्बास भी ये इब्तदाई दौर में और इब्तदाई दौर में ही इसने ये भी काम किया लोगों के घरों से रोटियाँ भी मांग के लाता था और इसके अलावा जो है इसने इब्तदाई दौर में ही मज़दूरियाँ शुरू कर दी थी इतहाई गुरब तो यही वजह कि इसके अफसानों के अंदर तर इस तरह की चीजें एक जो हमारी मुआरे की तलख हकीकत है वो बड़ी हमारी आंखों के सामने आती है तो उसके बाद ये परी चेहरा लोग इसमें बुनियादी किरदार जो है वो बे बल्किस बेगम है जो जो है वो बे, बे नवाब तरा तुराब अली की बीवी हैं जो भारी भरकम वजूद रखती हैं और इसके अलावा सामवली रंगत है और मर्दों की सी जैसी आवाज़ है जब उसका खामद एक सरकारी ठेकेदार होता है जब वो पैसा फैसा इकट्ठा करता है तो उसकी ज़ेर निगरानी में जब घर तैयार होता है तो बड़ी कफ़ायत शयारी से काम लेकर और मज़दूरों से डांट डबट करके ये बड़ा जल्दी अपना घर तमीर करवा लेती है तो इसके घर में वो काम करने वाली झाड़ू लगाने वाली मेहतरानी जब आती है तो ये उनकी बातें सुन रही होती है वो अपनी बेटी को कह रही होती है कि वो तोते वाली के हाँ भी जाके काम कर लेना वो जो फ़लाँ है उसके हाँ भी काम कर लेना तो ये बे, बल्किस बेगम को शक गुजरता है कि इसने सब के नाम उल्टे रखे हुए हैं इसने मेरा नाम क्या रखा हुआ है तो वो डांट के पूछती है कि मेरा आपने क्या नाम रखा तो वो कहते हैं जी कि हमने तो आपको आपको तो हम बेगम साहिबा ही कहते हैं तो वो कहती है नहीं नहीं मार दूंगी अगर ना बताया तो फिर उन्हें कहते हैं नहीं जी आपको तो हम बेगम साहिबा ही कहते हैं वो फलां फलाँ तोते वाली फ्लां कहते हैं आपका तो सीधा नाम ही रखा हुआ तो वो साथ ही उसे पूछ लेती है कि ये जो आज आपने टहने काटे हैं अपने ये बागीचे के ये दो बड़े बड़े जो टहने हैं दरख्त के ये हमें दे दें दे, हमने छप्पर वगैरह डालना है तो वो कहती है ठीक है ले जाना तो जब ये सारा मतलब है कि अफसाने का जब आखिरी चंद लाइनें हैं उनके अंदर जो है वो जो महतरानी है वो महतर को यानी कि सफ़ाई करने वाले को अपने खामद को कहती है कि मैंने ढिढो से या ढड्डो से जो है वो टहने पूछ लिए हैं वापसी आते हुए ढड्डो के घर से वो टहने लेते हैं आना यानी कि उसका नाम भी उन्होंने रखा हुआ था तो उसके बाद आ जाता है जी बहरूपिया इसमें एक बयानिया अंदाज के अंदर जो है वो चलाया जाता है तो सबसे पहले मैं बता दूं कि प्लाट और कहानी में क्या फ़र्क है कहानी ये है बादशाह मर गया रानी भी मर गई ये कहानी है क्योंकि आपस में रब्त नहीं है प्लॉट क्या होता है प्लॉट का आपस में रब्त होता है मसलन बादशाह मर गया उसकी जो है वो दुख की या उसकी जो है वो उसकी जुदाई की तकलीफ़ को बर्दाश्त ना करते हुए रानी भी मर गई ये प्लॉट होता है ठीक है प्लॉट की जो है ना वो टेक्निक्स होती हैं ये फिक्शन लिखने की यानी कि एक फ्लैश बैक टेक्निक तकनीक होती है एक फ्लैश फॉर्वर्ड तकनीक होती है फ्लैश बैक जो तकनीक है वो ये होती है कि अगर आपने वो मूवी मूवी देखी हो जिगर मूवी थी इंडियन मूवी है अजय देवगन की अगर आपने वो देखी है, तो देखा होगा वो कृष्मा कपूर और अजय शुरू के अंदर जो है वो एक उन्हें कैदी बना के उनके पाँव में बेड़ियाँ होती हैं और उनका वो प्राइम मिनिस्टर पूछता है कि आप तो फूलों की तरह नरमो नाजुक हैं तो ये क्या तो गोया वो पीछे की तरफ अपनी कहानी बताना शुरू कर देते हैं तो इसे कहते हैं फ़्लैश बैक तकनीक यानी कि पहले आगाज़ आगाज़ और उसके बाद उसकी एंड की तरफ जाते हैं तो इस तकनीक पर जो है मुस्तफ़र हुसैन

तो ये जी मदन ये वो वो कहानी जब शुरू करता है गुलाम अब्बास मैं और मदन और आगे चलकर मैं का नाम भी बता देता है असलम यानी कि ये असलम और मदन जो हैं वो खड़े हुए खेल रहे होते हैं कि एक साहबजादा साहब की कोठी है जो अपने नाम के साथ रईस आज़म लिखते हैं तो उनके इसी वजह से जो है वो माँ भीख मांगने वाले या इस तरह के जो बहरूपी हैं वो इनाम है। इनाम वगैरह लेने की गरज से उसके हाँ जो है वो ज़रूर जो है वो जाते हैं तो ये जब ये खेल रहे होते हैं तो एक बहरूपिया उस कोठी के अंदर जाता है और चंद मिनटों के बाद जो है वो वापस आ जाता है तो जो है वो मदन को ये असल बताता है कि ये देखो ये कौन है वो कहता है कि ये कोई महाजन लगता है लेकिन वो बाद में कहता है कि ये महाजन नहीं ये तो बहरूपिया है तो यानी कि मुख्तलि बहरूफ़िन के दिल के अंदर ये उमंग जागती है मदन के दिल के अंदर कि आओ इसका पीछा करते हैं और देखते हैं कि इसका असल रूप क्या है तो ये उस वक्त जो है वो कह लें कि ज़रा कह लें कि कोई सपहर का वक्त था ये करते करते उसके पीछे गए इन्होंने खैर ठिकाने का पता लगा लिया अब इन्होंने कहा कि सुबह तड़के जाएंगे और देखेंगे कि इसका असल रूप क्या है तो वो बरअल उसके पीछे ये करते रहते हैं करते रहते हैं कभी तो वो एक के रूप में होता है कभी कुछ लेकिन ये उसका असल रूप नहीं देख सकते हैं और उसी तरह वापस लौट आते हैं उसके बाद है जो उसकी बीवी ये भी एक जो है वो कह लें बयानिया अंदाज़ के अंदर है तो उसकी बीवी के अंदर ये जो एक बयानिया अंदाज़ के अंदर वो जो बंदा अपनी जो है वो नौजवान जो अफसाने के शुरू में एक तवायफ़ नसरीन की बाहों के अंदर पड़ा हुआ है और अपनी बीवी की दास बीवी की ही बातें उससे करता जाता है तो इसकी बीवी का नाम नजमा होता है और उसव का नाम जो है वो नसरीन है तो ये उसे वो तॉइफ़ नजमा ये चाहती है कि ये मुजरा सुने या जो काम आया ये अपना उस के हिसाब से जो है वो करे लेकिन ये उसे बार बार कहता है कि मुझे उससे बड़ी मोहब्बत थी मैं तुम्हारे पास इसी लिए आया हूँ कि तुम्हारी शक्ल मेरी बीवी वो मरहूम बीवी नजमा से बड़ी मिलती जुलती है जो इससे जो है वो जो फ़ोत हो चुकी है तो वो खैर थोड़ी देर तो बर्दाश्त करती लेकिन उसके बाद उसके इंसान का एक वैसे भी एक औरत दूसरी औरत से जो है वो आ, जो है वो क्या कहते हैं कि खलिश या एक एक रकाबत महसूस करने लगती है लेकिन उसके बाद ये उसे कोई शॉपिंग करने के लिए एक रिक्शा मंगवाता है उस पर ले कर उसे बाहर चला जाता है कोई शॉपिंग वगैरह करते हैं वापस आकर फिर ये उसी की बातें और उसी की जो है वो खूबियाँ बयान करना शुरू कर दे लेकिन आखिर में नसरीन को कहता है कि नसरीन मैं तुम्हें बताऊँ कि एक बात जो मैंने इतनी रात गुजर गई है तो बताई नहीं उसने कहा कि क्या? कहा कि नजमा जो थी वो बावफा नहीं थी उसने कहा वो चौंक उठी प्यार कर है और कह रहे है वो बावफा भी नहीं थी बेवफा थी तो उसने कहा वो कैसे कहा कि उस, उसके किसी आशना का खत मेरे हाथ लग गया था लेकिन उसके बावजूद भी मैंने उसे महसूस ना होने दिया और मैं आज भी उससे जो है वह मुहब्बत करता हूँ तो यहां खैर थोड़ा सा जो है वो आ, मैं समझता हूँ कि यहाँ मुसनफ़ ने थोड़ी सी डंडी मारने की कोशिश की है क्योंकि आ, औरतें बर्दाश्त कर लेती हैं कि अगर उनका खामद इस तरह की बेवफाई करे तो वो किसी हद तक काबले बर्दाश्त होता है होता तो उनके लिए भी नहीं लेकिन ख़ास तौर पर हमारा जो मर्दों का मुआर है ये तो बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं करते कि जो आ, किसी की बीवी है अगर उसे पता चल जाए कि इसके जो है वो ताल्लुक हैं तो वो जो है वो या तो सख्त कदम उठाता है या कम अज़ कम जो है वो तलाक ज़रूर दे देता है कि तुम अब जाओ लेकिन कि उसकी मौत के बाद भी उसके गीत है। तो ये सब सुनकर जो है वो जो नसरीन तवयफ है वो चौंक जाती है कि इतना बा वफा भी कोई हो सकता है और आखिर में वो जो है वो रात को जब सो जाता है तो एक दफ़ा जो है वो हिचकियाँ लेकर रोना शुरू कर देता है तो वो जो नसरीन होती है जिस तरह एक माँ अपने बच्चे को अपनी छाती से लगा लेती है तो ये नसरीन भी उस नौजवान को अपनी छाती से लगा लेती है आगे है जी फैंसी हेयर कटिंग सैलॉन ये चार हजाम होते हैं जो तकसीम के बाद यानी कि पार्टीशन के बाद आ, क्या पाकिस्तान के आप कह सकते हैं तकसीम हिंद के बाद जो है वो एक जगह पर शहर में इकट्ठे होते हैं चारों बेरोज़गार होते हैं किसी के पास भी इतने पैसे नहीं कि वो एक दुकान बना सकें तो ये कोशिश करके अलाटमेंट के ऑफ़िस में जाते हैं उन्हें अपना ये दुख जो है वो जारों कतार रो कर बयान करते हैं किसी एक ऑफिसर का जो है वो क्लर्क का दिल जो है वो क्या कहते हैं नरम पड़ता है और वो इन्हें किसी जो यहाँ से हिजरत करके हिंदुस्तान चला गया तो उसका एक यहाँ पे थी हमाम जिसे आप कहते हैं या ब्यूटी सेलोन वो इससे जो है वो अलाट कर दिया जाता है इनके नाम जो है मुंतकिल कर दिया जाता है ये वहाँ पर अपनी जब शुरू करते हैं तो दूसरों के नस्बत आधी कीमत रखते हैं बड़े गाहक इनके पास आना शुरू हो जाते हैं एक दिन एक मुंशी टाइप का बंदा पढ़ा लिखा नौजवान आता है जो इनसे जो है वो रो कर अपना हाल बयान करता है तो कहता है जी कि मुझे अगर आप रख लें तो मैं आपका जो है वो कुछ ना कुछ काम कर दिया करूँगा बेरोज़गार हूँ और हिजरत करके यहाँ पे आया हूँ तो ये चार भी मुहाजर होते हैं हिजरत करके पाकिस्तान आए होते हैं तो ये भी खैर उसे अपने पास जो है वो रख लेते हैं वो इनका खाना भी बनाता है साथ दुकान की सफाई वगैरह कर देता है तो मुख्तर बात यह कि आहिस्ता आहिस्ता इन्होंने उसे जो है वो खड़े होने की जगह दी उसने बैठने की जगह खुद बना ली कि इन ये जो बेचारे चार हजाम होते हैं चारों नाई होते हैं इनको वहाँ से जो है वो किक आउट कर देता है और ख़ुद वहाँ पर उस दुकान पर जो है वो कब्ज़ा जमा लेता है तो यहाँ पर इस का जो है वो एंड हो जाता है आगे उसके बाद है जी जवारी ये आपके इम्तहान में भी आया हुआ था तो ये भी इनका अफसाना है कि एक जवारीियों का ग्रोह बैठ के ताश खेल रहा होता है या जुआ खेल रहा होता है अचानक एक जो है वो मुखबरी पर पुलिस पहुँच जाता और सबको गिरफ्तार करके थाने ले जाते हैं वहां पे जो है वो इन इस जवारी के ग्रोह के अंदर कुछ जो है वो शेख साहब हैं इज्जतमंद लोग भी हैं जो इनकी मिन्नत समाजित करते हैं कि खुदा के लिए हम हमारा जो है वो हम पर पर्चा काट के मुकदमा ना चलाएं नहीं तो मुआरे के अंदर हमारी नाक कट जाएगी कि हम किस जुर्म के अंदर जो है वो गिरफ्तार हुए हैं यानी कि कुमारबाजी के अंदर हमें गिरफ़्तार कर लिया गया तो खैर इन्हें जब पकड़ के ले जाया जाता है तो इनके ग्रोह का एक बंदा कहता है कि थानेदार मेरे जानने वाला है कुछ नहीं होगा मैं ऐसे ही छूट के आ जाएंगे कुछ नहीं होगा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है लेकिन जब वहाँ पर जाते हैं तो थानेदार एक ऐसी सज़ा इनके लिए तजवीज़ करता है जो अफसाने के अंदर जो है वो एक कहने के मजाया रूप अख्तियार कर लेती है वो कहता है जी कि वो अपने सिपाही को हुक्म देता है कि इन सब को लटा दो ये आठ दस जवारी होते हैं लिटा दो और इनके जो ये जो पजामे हैं ये उतार दो और इन्हें कहो के एक दूसरे को पहले एक बंदा उठे और एक दूसरे की तशरीफ़ पे दस दस जो है वो जूते लगाए अगर आयिस्ता जूते लगाए तो मैं अपने सिपाही को हुक्म करूंगा कि वो तुम्हारी जो है वो तशरीफ़ पे इतने जूते लगाए तो ये खैर बारी बारी एक दूसरे को जूते लगाते हैं और उनमें एक जो है वो निकू नाम का होता है जवारी वो जब आता है थाने से इन्हें रिहा कर दिया जाता है तो वो कहता मैं कहता था ना हमारा कुछ भी नहीं बढ़ना है ये कुछ भी हम अब हमारा नहीं बिगाड़ सकेंगे हमने यूं जाना है और यूं आ जाने तो गोया उसके लिए ये कोई इतना बड़ी सज़ा ही नहीं थी आ गया जी हमाम में तो ये एक मेन किरदार एक फ़र्ख भाभी या फ़र्खंदा बेगम है जिनका मियाँ जो है वो इब्तदाई अवैल इनकी शादी होती है तो अभी जवान ही होता है क्योंकि उसका इंतकाल हो जाता है इसके ससुराल वाले इसे इतना तंग करते हैं कि ये घर से भाग कर एक शहर में आ जाती है और वहाँ पर स्टेशन पर पड़ी होती है कि मोहसिन जो है वो एक नामी मोहसिन अदील नामी किरदार इसे जो है वो आकर एक रहने के लिए जो है वो जगह दे देता है तो ये आठ दस लोगों का चमगट्ठा इसके पास लगा रहता है इसे भाभी जी कहते हैं और इनके आपस में तल्लक बहुत अच्छे होते हैं ये भी उनकी खिदमत करती है खाने का वक्त होता है तो ये अगर मसला सालन बना लेती है तो रोटियाँ कोई और, को और मंगा लेता है तो वहाँ पर ये आधी आधी रात तक बैठे रहते हैं बल्कि यहाँ तक भी ये जो है वो अपने पास बैठने वाले दोस्तों को जो है वो उनका ख्याल रखती है कि उनमें एक जो है वो जब अपने घर जाता है तो उसकी बेगम कहती है जहाँ रात गुजार के हो वहीं दफ़ा हो जाओ तो वो कहता है कि भाभी मेरे साथ चलें और मेरी बेगम को समझाएं तो ये दुपट्टा लेकर बेचारी उसके साथ चली जाती है लेकिन आखिर में अफसाना निगार ने बैन सतूर कुछ ऐसी चीज़ें बयान की हैं कि कोई मीर साहब नामी ने एक नौजवान आता है इसकी महफिल में इसके घर में तीन दफ़ा आता है लेकिन उसके बाद नहीं आता और उसके बाद ये फरखंदा या फर्ख भाभी जो हैं ये भी अपने घर से ग़ायब रहना शुरू कर देती हैं जो मुसिन अदील और मौलाना और इसके लिए अब भटनागर और जो कि एक बुनियादी तौर पे एजेंट होता है तो ये सारे लोग जो हैं परेशान हो जाते हैं कि वो गई किधर तो बहाल यहाँ उस सतूर उसने इसके किरदार आकर में थोड़े से सवालिया निशान जो है वो उठाए हैं अभी ये है इसके जो है वो अफसानों पर हम बात इन करेंगे लेकिन पार्ट टू के अंदर इजाज़त दीजिए अगर आपको लेक्चर अच्छा लगे तो बरा करम लाइक भी कर दीजिए अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और कोशिश किया करें जो आपको वीडियो अच्छी लगे उसे दूसरे लोगों को भी फारवर्ड कर दें ताकि हमारा ये सिलसिला जो है ज़्यादा से ज़्यादा इससे जो है लोग मुस्तफ़ हो सकें इजाज़त दीजिए अल्लाह हाफ़